हेलो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा टाइपिंग इंट्रो कैसे बनता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको काइनमास्टर खोल लेना है। काइनमास्टर खोलते ही यहाँ पे आपको पहले एक लेयर क्रिएट करना है। मीडिया पे जाके रेशो सेलेक्ट कर लेना है और फिर इसके बाद आपको यहाँ पे लेयर में जाके मीडिया में जाके बैकग्राउंड सेलेक्ट करना है, कोई सा भी, यानी कि मैं ब्लैक सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको टाइपिंग में जाना है। टाइपिंग में जाते ही यहाँ पे अपनी आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करनी है। स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करने के बाद आप जो भी लिखना चाहते हैं वो लिखें, जैसा कि मैं लिख रहा हूँ। यहाँ पे आपको जो सजेशन में आए वो उस वहाँ पे क्लिक नहीं करना। जो आप लिखना चाहते हैं बस पूरा लिख के जाएँ। लिखने के बाद पूरा लिख के आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग बंद कर देनी है। स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो गई बंद करने के बाद मैं ये डिलीट कर लेता हूँ। यहाँ से लेयर यहाँ पे मैं डिलीट कर देता हूँ। इसके बाद मीडिया में जाके आपको वही सा जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग की थी आपने वो वीडियो सेलेक्ट कर लेनी है। वीडियो सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको जो पार्ट आप चाहते हैं जितना उतना कट करके, जैसा कि मैं अभी जहाँ से शुरू होता है लिखना वहाँ तक और आगे से जहाँ पे ख़त्म होने के बाद वहाँ तक सिलेक्ट कर लें। इतना जब तक, हाँ ठीक है यहाँ तक। अब मैं इसको राइट से ट्रिम कर दूँगा। इतना करने के बाद इस वीडियो की स्पीड बढ़ा दें। स्पीड बढ़ाने से क्या होगा कि आपका जो टाइपिंग होगी वो उसकी स्पीड बढ़ जाएगी और वो थोड़ा रियलिस्टिक लगेगा। तो सब करने के बाद देख सकते हैं आप यहाँ तक हो गया। अब आपको क्या करना है, बैक जाके दोबारा सेलेक्ट कर लेना है कोई सा भी लेयर। इसको आपने पहले करना है एक्सपोर्ट करके, पहले जो वीडियो आपने बनाई उसको एक्सपोर्ट करके फिर आपने आना है यहाँ पे और फिर यहाँ पे कोई सा भी लेयर बना लें। यानी कि जैसे मैं ब्लैक बना लेता हूँ मीडिया में जाके ब्लैक लेयर उठाया और इसके ऊपर आपने वो वाली वीडियो लेयर के तौर पर, मीडिया नहीं लेयर, यहाँ पे गलती से मैंने मीडिया सेलेक्ट कर लिया था, ये मैं डिलीट कर दूँगा। यहाँ पे लेयर पे मीडिया पे जाके आपने कर लेना है यहाँ से वो वाली वीडियो, जैसा कि काइनमास्टर में मैंने एक्सपोर्ट की थी। ये वाली करके फिर मैं इसको आपने क्रॉप कर लेना है। जहाँ पे लिखा हुआ था ना सब्सक्राइब टू जोएब, इतना आपने क्रॉप करना है। जैसा कि आप अपना नाम लिखेंगे वहाँ तक क्रॉप करके देख लें पहले आगे करके कैसा आ रहा है, फिर इसको क्रॉप करें। क्रॉप करने के बाद ये देखिए मैं क्रॉप कर रहा हूँ। क्रॉप करने के बाद आपको यहाँ पे वीडियो को कहीं से भी, इसको पिक्चर को यानी वीडियो जो चल रहा है इसको आगे लाना है। फिर आपको मैं पूरा वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ। अब देखें आप वीडियो कुछ ऐसे बनी है। ठीक है गाइस, यही थी आज की वीडियो। अगर वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल को यार सब्सक्राइब कर दें अगर आप न्यू आए हैं। तो मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय।